بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صدق الله العظيم. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु. अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन खातिमिल अंबियाई वल मुरसलीन व अला आलिही व असहाबिही अजमाईन व मन इत्तबाहुम इला यौमिद्दीन. अम्मा बाद, फाऊजु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. رواه البخاري ومسلم. أو كما قال وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ذاك تام الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي. رواه مسلم. أو كما قال اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين. فلله الحمد والمنة سبحانه لا نحصي ثناء عليه وبالله التوفيق. تمام تر تعریفات شکر ثنا مدا احسان اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی پاک ذات کے لیے کہ اس کی رحمت کرم فضل سے یہ ممکن ہوتا ہے کہ کوئی بندہ خیر کے کاموں کو کر سکے. یہ خیر بھلائی نیکی بھی بندہ اپنی مرضی سے نہیں کر سکتا. اگر ہم کسی انداز سے نیکی کے اس کام میں شامل ہو گئے اللہ کی رحمت سے تو مڑ کے اپنے رب کا شکر ادا کریں. سورہ نساء میں فرمایا جاتا ہے کہ ماں صحابہ کا من حسنت فمن اللہ, جو نیکی جو بھلائی جو خیر تجھے ملتی ہے تو کر بیٹھتا ہے فمن اللہ, یہ اللہ کی توفیق ہے, اللہ کا فضل ہے, اللہ کا کرم ہے. وہ ماں صحابہ کا من سیاح, اور جو گناہ ہے برائی ہے فسق و فجور ہے گڑبڑ ہے فمن نفسک, یہ تیرے اپنی جان کی کمائی. اگر اٹھ کے پہنچ گئے ہیں اللہ کا شکر ہے, اور اگر کوئی گڑبڑ ہو جاتی تھی یا ہو جاتی تو کیا ہو جاتا, وہ ہماری اپنی جان کی کمائی کی وجہ سے. یہ اسلوب تو پکا رکھیں گے کہ انشاءاللہ تعالی خیر کو اپنے رب کی طرف منسوب کیا جاتا ہے اور شر کو گناہ کو فسق و فجور کو اپنی جان کی طرف. اور یہ بات شروع میں ہم سمجھ لیں کہ عموماً ایسا ہوتا نہیں. کام اچھا ہو جائے بہترین ہو جائے تو کس نے کیا جی؟ ظاہری بات ہے جی, میں نے کیا اور کس نے کیا؟ اچھا ہوتا تو میں نے کیا. اور اگر گڑبڑ ہو جاتی ہے تو پھر کیا کہتے ہیں؟ بس جی اللہ کی مرضی, نماز پڑھ لی ہے تو میں رات کو اتنی دیر سے سویا تھا تب بھی صبح بس وقت پہ اٹھ گیا, وہ تو اللہ کا کرم ہے کہ اٹھا دیا گیا ہے, ہے نا. ورنہ ہوتا یہ ہے عموماً کہ ہم خیر کو اپنی جانب اور گڑبڑ کو معاذ اللہ اپنے رب کی طرف منسوب کر رہے ہوتے ہیں. فللہ الحمد والمنۃ سبحانہ لا نحصی ثناء علیہ وباللہ التوفیق. اللہ سبحانہ و تعالی ہم آپ کی کما حق و شان بیان نہیں کر سکتے. بندہ نہ اپنے رب کی حمد و تعریف بیان کر سکتا ہے نہ اس کا شکر ادا کر سکتا ہے, ہر جگہ پہ قاصر ہے. ہمارے پاس یہ جو نشست ہے انشاءاللہ تعالی استقبال رمضان کے اعتبار سے اس کو تین حصوں میں انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ سمجھیں بات کو. ایک میں ہمارے پاس یہ ہے کہ استقبال رمضان کیسا ہونا چاہیے. دوسری بات یہ ہے اسی میں پہلی والے حصے میں کہ اس کی ظاہری اور باطنی انداز سے تیاری رمضان سے پہلے رمضان کی کیسے کی جائے. دوسرا حصہ جو ہے وہ روزہ اور رمضان کے اعتبار سے, اور تیسرا حصہ جو ہے ہمارے پاس وہ
कुरान और रमज़ान, यानी कि यूँ समझें कि जो तीन बड़ी अहम चीज़ें हमारे पास आ रही हैं वो क्या है, सबसे पहले रमज़ान, रमज़ान के अंदर क्या है, रोज़ा, और महज रोज़ा नहीं, रोज़े के साथ ये कुरान मजीद, ये तीनों बड़ी अहम चीज़ें। आम दिनों में भी रोज़ा रखते हैं लेकिन ये रमज़ान के रोज़े, अगर रमज़ान का रोज़ा नहीं रखा तो क्या करना पड़ेगा, फ़िदिया देना पड़ेगा, ऐसा ही है जी, क्या करना पड़ेगा, कज़ा भी हो जाएगी अगर कोई शरई उज़र था, और अगर नहीं कोई गड़बड़ हुई है तो कज़ा प्लस कफ़ारा। यानी कि रमज़ान के रोज़े ने फ़र्क डाला ना, रमज़ान की बात अलग है, आम दिनों में रोज़े की बात अलग है, रमज़ान, रोज़ा और कुरान तीन अहम तरीन चीज़ें हमारी हो जाएंगी। तो ये तीन हिस्सों के एतबार से हमारे पास ये गुफ्तगू रह जाएगी। सूरह बकरा 23वां रुकू जो है इसमें मुकम्मल तौर पर रमज़ान के अहकामात को एक जगह पर बयान कर दिया गया है। ऐसा नहीं है कि मुख्तलिफ, जैसे नमाज का हुक्म 700 मुकामात पर आया और उससे ज़्यादा है तो वो मुख्तलिफ मुख्तलिफ जगहों पर उसकी याद दहानी कराई जा रही है। यहाँ पर एक ही मुकाम सूरह बकरा का 23वां रुकू और उस जगह पर ला के रोज़े के अहकामात को बयान कर दिया गया। उसके बाद जितनी तफसीलात मिलती हैं वो अल्लाह के रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमान की रोशनी में अहादीस मुबारक से आती हैं। जैसे कि इसकी फर्जियत के एतबार से देख लें तो बुनियल इस्लाम अला खम्स, शहादत अल्लाह لا اله الا الله وان محمد رسول الله واقام الصلاه وايتاء الزكاه وحج البيت وصوم رمضان। दीन इस्लाम की बुनियाद है पांच चीजों पर, गवाही दे अल्लाह सुबहानहु ताला की वहदानियत की और मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत की। उसके बाद जो पहला काम बनेगा वो क्या होगा जी, इकाम الصلاه, नमाज का कायम कर देना। और देखिए अगर यहां पे बैठे हैं ना रमजान वाली निशिस्त के اعتبار से भरपूर अब सोचेंगे तो जो इतनी बड़ी कोताही नज़र आ जाती वो क्या है, रोज़ा है और रोज़े के साथ क्या चीज़ नहीं मिलती, रोज़े के साथ नमाज नहीं है, ये कैसा रोज़ा है भाई, गवाही दी है तो नमाज तुझे पहले अदा करनी पड़ेगी, बस सौमी रमज़ान, ये तो फिर जाके पांचवा रुकन है, रमज़ान के रोज़े जब रमज़ान आएगा पूछेंगे, लेकिन कलमा पढ़े तो नमाज क्या करो, नमाज पढ़ने के लिए खड़े हो जाओ, खत्म, बात, कोई ऑप्शन कोई चॉइस नहीं है। इन्ना अव्वला मा युहासिबु नासु यौमुल क़ियामति मिन अमालिहिमुस सला, नमाज सबसे पहले अमाल में से पूछी जाएगी, जिसकी ये नमाज निकल आई सही काम हो जाएगा, और जिसकी नमाज में ही गड़बड़ निकली तो माज़ल्लाह फिर आगे देखे क्या हशर है, क्या तकलीफ़ वाले मामलात हैं, अल्लाह ताला उससे महफूज फरमाए। तो यहाँ पर हमारे पास 23वें रुकू में इसकी तफसील आ जाएगी और बाकी अहादीस मुबारक से उसकी आयत भी आपके सामने सूरह बकरा की आयत नंबर 183 से ली तिलावत की गई है। सबसे पहला सवाल ये है कि रमज़ान को खुश आमदीद कैसे कहा जाए, उसको वेलकम कैसे किया जाए, उसके लिए हमारे जज्बात कैसे होने चाहिए, उसके लिए हमारी तैयारी कैसे होनी चाहिए। रमज़ान अल्लाह सुबहानहू व तआला की तरफ से यूँ समझें लूट सेल है, नेकियों का मौसम बहार है, अल्लाह सुबहानहू व तआला की तरफ से रहमतों का कोई जोबन का मामला है कि यानी जिस जगह पे ये जो लूटना चाहते हो लूट के ले जाओ। हम इंशाल्लाह ताला आगे कुछ रिवायतों में चल के जब फजीलत रमज़ान आएगी ना उसकी एक रिवायत पहले सुना रहा हूँ लेकिन उसमें हम मज़ीद देख लेंगे कि अल्लाह ताला इस महीने की बरकत से जन्नत के दरवाज़ों को खोल देते हैं और जहन्नुम के बंद कर देते हैं, और इसे बंदे को क्या चाहिए बड़ा। और अगर अब ऐसे भी चीज़ का ये अहतमाम के साथ पहले से कोई चीज़ तैयार करके नहीं रखेगा तो फिर कौन से इवेंट के लिए रखेगा। तो खुशामदीद इस रमज़ान को सही मानों में वेलकम कहने के लिए अपने आप को पहले से तैयार करें। उसके लिए दो चीज़ें हमारे सामने आती हैं, एक तो ये है कि जब हमारी कोई गर्मियों की छुट्टियां होती थी तो वैसे गर्मी आज भी चल रही है और बहुत सारे लोगों के प्लान बन के जा भी चुके हैं, किस चीज़ के लिए, पाकिस्तान टूर। और ये पाकिस्तान टूर का मामला कब से था, ये जैन से स्टार्ट था, जनवरी से वो बैठा था इस तैयारी में कि जनाब छुट्टियों में मैंने जाना है और ये छुट्टियां बचा के रखी हैं। ये है दुनिया के साथ मोहब्बत, जिस चीज़ से मोहब्बत करता है उसके लिए प्लानिंग पहले से ही शुरू कर देता है। और शादी ब्याह की मिसाल भी बड़ी अच्छी हमारे सामने आ सकती है कि उसके लिए 6-6 महीने पहले से तैयारी शुरू की जाती है। और अगर अल्लाह सुबहानहू व तआला का ये रमज़ान है तो उसके लिए तैयारी कैसी होनी चाहिए, उसके लिए भी तैयारी इसी अंदाज़ की हो कि वाक़ईतन बंदा पहले से दौड़ता भागता इस रमज़ान के लिए नज़र आए। जैसे वो किसी बंदे का दोस्त आता है ना पुराना मिलने वाला मोहब्बत करने, उसके लिए वो
उसका अंदाज़ देखते हैं, उसके साथ मिलना देखते हैं, उसको लेके आने का अंदाज़ देख लीजिए। यानी अगर उसे एयरपोर्ट पे लेने चला गया है तो बड़ी मोहब्बत से जाएगा, उसे वहीं पे सबके सामने, अब उसे कोई इर्द गिर्द का पता कोई नहीं, हा हू करते हुए मिलेगा, मोहब्बत करेगा, जब फिर डालेगा खुश होगा, उसका सामान उठाएगा, घर ला के बिठाएगा, ये किला वो किला, इससे मोहब्बत करता है। रात को अगर ये 2 बजे भी आ रहे तो इसे कोई परेशानी कोई। और एक मेहमान हो जाता है, अपना नहीं है, किसी का है, वालिद साहब ने भेज दिया, बड़े भाई ने भेज दिया, और वो बेचारा सुबह 9:30 बजे आ रहा है, 9:30 बजे भी आ रहा है तो आंखें मलते हुए, संडे वाले दिन। इसीलिए मैं आपसे अर्ज करूं, अगर आप लोग माशाल्लाह 10:45 बजे 11 बजे आके बैठ गए तो महज अल्लाह का एहसान है। संडे वाले दिन तो हलवा पूरी मुफ्त की खानी हो ना, तब भी बंदा नहीं उठ रहा होता, नहीं मान रहे, तबीयत ही नहीं मान रही होती, क्या करें। इसलिए बात है, गुजारिश करूंगा कि अगर अल्लाह ताला की रहमत से कोई बंदा पहुंच गया तो अल्लाह का शुक्र अदा करे। ये जब मिस होते तो तब बंदे को एहसास होता हो यार जाना तो था लेकिन रह गया। तो वो 2 बजे और एक सुबह 9:30 बजे दोस्त, अब वहाँ उधर लेने जा रहे हैं, आंखें मलते, आधी बुरी हालत, जी क्या है, आप हैं अकबर साहब, आइए अकबर साहब, सामान उठाएं अपना। अब यहाँ पे सवाल ये, हमारे पास रमज़ान रात के 2 बजे वाला मेहमान है, सुबह 9 बजे वाला मेहमान है, पहले तय कर लें। ये ना हो कि मुसलमानों की कम्युनिटी में बैठे हैं तो फंस गए जी रमज़ान आ गया, ये इसके लिए मैं अर्ज़ करता होता हूँ। ये जुम्मे में एक असलूब आप देखते हैं मर्दों के लिए, ख़ास तौर पर ये बात है, यार आज जुम्मा है, इससे मुराद क्या हुई है, नमाज पढ़नी पड़ेगी, फंस गए। जोहर तो छोड़ देते थे हिम्मत करके, लेकिन अब जुम्मा कौन छोड़ेगा, यार आज जुम्मे है। आज बाज़ लोगों के लिए मुश्किल होता है, शलवार कमीज पहननी पड़ेगी, आज बड़ा मसला हो जाता है। ये जुम्मा देखिए, अब ये क्या जुम्मे को वेलकम नहीं कह रहा, जुम्मा नहीं पड़ेगा, पड़ेगा, लेकिन इसके दिल पे क्या गुजर रही है ये अल्लाह ही जानता है। रमज़ान आ गया है, अब ये रमज़ान आ गया है, इसमें खुद ब खुद पता चल जाता है कैसा आया ये। तो पहली फुर्सत में ये तय करें कि रमज़ान के साथ हमारा ताल्लुक कैसा है, इसके लिए हमने मोहब्बत वाला अंदाज कैसे रखना है, इसको वेलकम कैसे कहना है, वाकईतन इसका इंतज़ार है बस ये गुजर जाए। ये बहुत सारे लोगों से आपने इस अंदाज से भी बात सुनी होगी, यार रमज़ान आया और गुजर गया पता ही कोई नहीं चला। कैसे पता चले, तेरी रूटीन में फ़र्क क्या आया, मामलात में क्या फ़र्क आया, जैसे चीज़ें चल रही थी वैसे ही चलती रही, ख़त्म। इसलिए कोई पता ही कोई नहीं चला कि रमज़ान आया चला गया। और इससे ये जागा कब है जाके, ये तो आखिरी अचरे में सोचा था लेकिन पहले ही झटका खाया 21वीं का, तो बंदे ने कहा नहीं यार ये काम नहीं है, 27वीं में चलेंगे और 27वीं के बाद ख़त्म, क्योंकि शब-ए-कदर ये होती है। हमें मैच खिलवाने के दिन उससे पहले प्रैक्टिस करवाई जाती है, ऐसे ही होता जी, मैच जो खेलने जाते हैं क्रिकेट मैच, तो उसमें प्रैक्टिस पहले होती है। और जिसने बल्ला रख के पहले दिन मैदान में पहुंचा कि जनाब आज मैं खेलूंगा इनिंग्स लंबी, तो वो तो जहां पे रखा होता है वैसे का वैसे ही वापस ले आता है। ये इसके लिए प्रिपेयर मुझे और आपको पहले से होना है, अल्लाह ताला उसके लिए हमें प्रिपरेशन वाकईतन सही मानों में करने की तौफीक अनायत फरमाए। कैसे करेंगे, 2 चीज़ें इसमें मैंने आपसे गुजारिश कर ली, एक है हमारे पास बातनी तैयारी और एक है ज़ाहरी तैयारी। हर चीज़ की एक रूह होती है, एक जिस्म होता है, ये नॉर्मल अंदाज में आप देखेंगे हमारे खुद भी यही हाल है, एक हमारा ये जिस्म जो नज़र आ रहा है और एक रूह है, और असलन रूह से तकवियत पहुँचती है, बचा काम जिस्म ने करना है, लेकिन उस जिस्म को काम करने के काबिल जो चीज़ बनाती है वो उसकी रूह ही होती है। जिस्म बड़ा तगड़ा तवाना है, रूह निकल गई है तो काम हो गया पूरा। इस 2 तैयारियों में, रमज़ान से पहले रमज़ान की तैयारियों में, बातनी तौर पर अंदरूनी तौर पर बंदा किस तरह जुड़े, सबसे पहले अल्लाह ताला का भरपूर शुक्र अदा करके, रब्बी आइनी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नी इबादतिक, अल्लाह मेरी मदद फरमा के मैं तेरा बहुत ज़्यादा जिक्र करूँ, बहुत ज़्यादा शुक्र करूँ और बहुत ज़्यादा इबादत करूँ। बातनी तैयारी के हवाले से हमारे सामने पहली बात आ रही है कि अल्लाह सुबहानहू व तआला का भरपूर शुक्र अदा किया जाए कि अल्लाह तूने अपनी रहमत से ईमान जैसी दौलत से नवाजा है, उसमें शौरी ईमान है, फिर उसके लिए जद्दोजहद और कोशिश है। यहाँ पर आके इस वक्त बैठने का मकसद वल्लाह अल्लाह अपनी रहमत से इखलास नसीब फरमा दे, तो यह कि अल्लाह तेरे दीन की तैयारी, अल्लाह तेरे रमज़ान की तैयारी, अल्लाह ऐसे अमाल की तैयारी जिससे तू राज़ी हो जा। हम बड़ी गड़बड़ वाले हैं लेकिन आके बैठ गए तो अपनी रहमत से हमें बख्श दे। शुक्र लाइन शकर तुम लाजीदन्नकुम, अगर तुम शुक्र करोगे, अगर तुम हमारे लिए दौड़ोगे तो हम तुम्हारे लिए अपनी राहों को खोल देंगे। इससे बड़ी भाई खैर हो नहीं सकती कि रब राज़ी हो जाए और उसकी तरफ से रहमत जारी हो जाए, करने के इसको नेक अमाल की तौफीक दे दी जाए।
ये बात समझ आ रही है? अगर मुझे और आपको नेक अमल, हमारे ज़ौक़ो शौक़ को देखे ना, बच्चे को आप ताबेदार फरमा बरदार देखते हैं तो फिर उसको थापी दे के कोई उसके बारे में जो ऑर्डर जारी करना होता कर देते, नहीं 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 बिल्कुल बेहतरीन लड़का ये, जाने दो इसे। तो अगर रब करीम हमसे खुश होके ये बात जारी फरमा दे कि इन्हें ये नेक अमल की जस्तजू में लगे, इन्हें जारी इसको इन्हें नेक अमल करने की तौफीक बख्श दी जाए, सुभान अल्लाह, इससे ज़्यादा और क्या चाहिए? शुक्र। लेकिन बात कहाँ से जुड़ती है? जब बंदा शुक्र करेगा तो अल्लाह ताला की तरफ से ये इनाम उस पर आएगा। पहली बात है शुक्र, और हमने उसमें से मसनून अल्फाज जो कि जामे तिर्मिज़ी और इब्ने माजा की रिवायत में से आते हैं कि अल्लाह मेरी मदद फरमा, हर नमाज के बाद हो रहे होते, मेरी मदद फरमा, मैं तेरा जिक्र करूँ, मैं तेरा शुक्र करूँ, तेरी बहुत उमदा इबादत करूँ। इसका मतलब ये हुआ कि अल्लाह की मदद के बगैर मुमकिन नहीं। बल्कि एक दाऊद अलैहिस्सलाम का मामला बुखारी की रिवायत में थे, अल्लाह मैं जो शुक्र करता हूँ ये भी तेरी मुझ पर इनायत है, और असल बात यह है कि मैं तेरा शुक्र अदा नहीं कर सकता। फरमाया दाऊद, अब तूने हमारा शुक्र अदा किया जब तूने इस बात का इकरार किया कि तू हमारा शुक्र नहीं कर सकता। किस बात पे शुक्र अदा करेंगे भाई, किस बात पे? अल्लाह का रहमत, अल्लाह का फजल, अल्लाह का एहसान, ये जुसा, ये जिस्म, ये माहौल, ये बेहतरीन चीज़ें, ये बेहतरीन सलाहियतें, ये घर बार, ये कारोबार, ये माज, ये दुनिया, अल्लाह ने किस अंदाज से हमें इनायत किया हुआ है कि हम उसकी नेमतों को अगर शुमार करना चाहे तो शुमार नहीं कर सकते। दूसरी बात है सेहत व आफियत। हम बैठे हैं बातनी तैयारी में से, ये तैयारी करनी भी है। अच्छा देखें, एक है सुनना और दूसरा क्या है, सुन के अमल करना। अल्लाह मुझे खुद को सबसे पहले इसकी तौफीक अनायत फरमाए, आप भाइयों को दे कि क्या चीज़ें हम जहन में रख रहे हैं, इस्तकबाल रमज़ान का कैसे करना है, रमज़ान की तैयारी बातनी एतबार से क्या करनी है, शुक्र उसकी बात हुई है, दूसरी बात है सेहत व आफियत, अल्लाह से दुआ की जाए, अल्लाह अपनी रहमत से सेहत नसीब फरमा दे, आफियत नसीब फरमा दे, ये जो मामलात हैं हमारे ऐसे ही रमज़ान में चलते रहें बेहतरीन सेहत के साथ, फरागत के साथ, जैसे फरमाएगी असेहत वल फरागत, दो नेमतें ऐसी हैं जिसके बारे में लोग अक्सर व बेहतर धोखे में रह जाते हैं, एक सेहत है और एक फरागत है, दोनों चीज़ें हैं बुखारी की रिवायत है, और बंदा इनमें भूल जाता है। जब अल्लाह ने जान और इस एतबार से औकात फारिग दिए होते हैं तो वो उनको सही जगह पे लगाता नहीं, और बाद में उसे हसरत महसूस होती है, ओहो मुझसे वो वक्त निकल गया, मुझसे वो सेहत का दौर निकल गया जब मैं भागा फिरता था, तब अल्लाह के हजूर झुका कोई नहीं, अब आके कुर्सियों पर भी नमाज़ें पढ़ने के लिए तैयार हूँ। अच्छी बात है, लेकिन असल बात यह वो सेहत है ना, तो वो सेहत भी अल्लाह से मांगी जाए। तीसरी बात है हिदायत, या इबादी कुल्लुकुम दालुन इल्ला मन हदैतुहु, ए मेरे बंदो तुम सारे के सारे गुमराह मां सिवाय जिसे मैं हिदायत दूं, फस्तहदूनी अहदी लकुम, लिहाजा मुझसे हिदायत तलब करो मैं तुम्हें हिदायत दूंगा। भाई अल्लाह करे कि अल्लाह ताला से हिदायत मांगे, हिदायत मांगे अल्लाह ताला से, हिदायत किस सेंस में? अल्लाह रमजान का तसव्वुर क्या है, शॉपिंग? रमज़ान का तसव्वुर क्या है, खाली मिलना जुलना? रमज़ान का तसव्वुर क्या है कि रोज़ा रख के सोते रहना? अल्लाह हिदायत नसीब फरमा, अल्लाह कामिल हिदायत नसीब फरमा। दीन का तसव्वुर क्या है, अल्लाह कुरान मजीद का जो नज़ूल है रमज़ान में, तो फिर रमज़ान और कुरान का क्या कनेक्शन है, अल्लाह समझा दे। अल्लाह रोज़ा किस लिए दिया था ना, हिदायत, हदा यहदी, रख दिखा देना, हाथ पकड़कर मंजिल पर पहुँचा देना, और सारी सूरह फातिहा में हम मांगते क्या रहते, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह सीधे रास्ते पे, जिस रास्ते पे तू मिल जाए, जिस जगह से तू खुश हो जाए वो रास्ता हमें दिखा दे। हिदायत रब से मांगी जाए रो रो के कि अल्लाह अपनी रहमत से हमारे लिए हक को वाज़े फरमा दे। चौथी बात है मदद, मदद की बात यहाँ पे कैसे आ जाती है, इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु, हम तुझसे मदद तलब करते हैं, हम खैर पर चलना चाहते हैं, और अल्लाह सुभान व तआला कोई बंदा खैर पे चल नहीं सकता जब तक कि तू उसका हाथ ना पकड़े। अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहला, अल्लाह कोई शे आसान कोई नहीं जब तक कि तू आसान ना फरमा दे, और अल्लाह तू जब चाहे मुश्किल को आसानी में बदल दे। हमसे ये दुनिया छुटती कोई नहीं, हमसे ये मसरूफियात तर्क नहीं होती, हमारे ये काम ही ऐसे बिखरे रहेंगे, यकीन कीजिएगा, ऐसा है कि नहीं है यार, क्या करें काम इन चीज़ों से निकल ही नहीं पाते। लेकिन अल्लाह जिसके लिए आसान कर दे उसके लिए पता नहीं कैसे औकात में बरकत होती, चीज़ें सिमट के वो अल्हम्दुलिल्लाह भाग दौड़ के ये अपनी दुनिया भी पूरी कर रहता है, और अल्लाह की रहमत से अल्लाह के कामों में भी कब जाता है। मदद अल्लाह से मांगी जाए कि अल्लाह तू अपनी रहमत से हमारे लिए रमज़ान में हमारे औकात में ऐसी बरकत नसीब फरमा कि हम रातें तेरे हजूर लगाएं, दिन में अपना काम पूरे करें, हकूकुल इबाद को बेहतरीन अंदाज से पूरा करें, रात को फिर तेरे हजूर खड़े हो। जब रब की रहमत आती है ना, तीन घंटे की, दो घंटे की, चार घंटे की नींद में ऐसी बरकत आती है कि बंदा तसव्वुर नहीं कर सकता। खाना पकाने बंदी खड़ी होती है तो अल्हम्दुलिल्लाह
दो घंटे में पूरे किचन का काम वाइंड अप करके फिर बैठी फारी, ओ मैंने तो कोई टारगेट फिक्स किया हुआ था, मैं वो काम लग जाऊं। और जब बखेर देना रब ने काम, अल्लाह तू रहम फरमा, यकीन कीजिए बंदा अपनी रखी हुई चीज को ढूंढने में आधा घंटा लगा देता है। चाबी लटकाई थी यार, किधर चली गई, नमाज पर जाना है, चाबी में ही नहीं मिलके देगी, जब बिखेर देता है। इसीलिए अल्लाह कोई शे आसान नहीं जब तक कि तू उसे आसान ना बना दे, और तू जब चाहे हमारे गम को आसानी में बदल दे। मदद रब से मांगी जाए। नियत की दुरुस्तगी, इन्नमल अमालु बिन्नियात, असल में पीछे कहा गया मन सल्ला युराई फकद अशराका व मन सामा युराई फकद अशराका, जिसने दिखावे की नमाज पढ़ी उसने शिर्क किया, जिसने दिखावे का रोजा रखा उसने शिर्क किया। अपनी नीयत को सही किया जाए, दुरुस्त किया जाए, ये अमल रब की रजा के लिए, ये लोगों के दिखावे के लिए नहीं कि सारी तरफ गलगला रमजान का, तो हमने भी कहा चलो यार अब जारी बात है अब नहीं नमाज पढ़ेंगे तो लोग काफिर कहेंगे, आप पढ़ लेते हैं, ऑफिस में यही होता है। लेकिन एक एतबार से अच्छी बात है, चलो किसी अंदाज से आओ सही, अल्लाह करे कि तुम्हारे इस झूठ को रब अपनी रहमत से सच कर दे। नहीं अंदाज था पहले फिक्र थी, अब कहीं फिक्र लाहक हो जाए। बहरहाल लेकिन हम जिस लेवल पे बैठे हैं तो नियत की दुरुस्तगी, अपने आप को टटोल लेना। और पांचवी बड़ी अहम, छठी बड़ी अहम बात है, काम को किया जाए उम्दा तरीके से। देखिए ये रमज़ान गुजर जाएगा, रमज़ान पहले कोई रुका है? कितने रमज़ान देखे बैठे हैं, रमजान कोई भी नहीं रुका, रमजान ये भी गुजर जाना है। लेकिन अल्लाह करे कि ये रमजान वो गुजरे कि जिसमें मगफरत का परवाना मिल जाए, ये रमजान वो गुजरे के बंदे के लिए जन्नत का जरिया बन जाए जाने का, ये रमजान वो गुजरे के जिसमें इसकी वाकईतन तब्दीलियां नजर आए। पहले घर में पर्दा नहीं था तो अब अल्हम्दुलिल्लाह इस दफा हमने तय किया है कि शरई पर्दा रमजान में होगा, रमजान से शुरू। ये कोई टारगेट है भाई? जैसे ऐसे ही टारगेट होते हैं ना कि इस दफा कारपेट ड्राइंग रूम के चेंज हो जाएंगे, सोफे तब्दील हो जाएंगे, पर्दे तब्दील हो जाएंगे, कितने रमजान से एक ही ड्राइंग रूम की सेटिंग है, लोग आके हमें देख के तो ताने मारते कि यार तुम लोग। ये टारगेट है किसी का, ये भी है टारगेट, ये भी होना चाहिए कि अल्लाह हमारे घर में दीन का एक इतना बड़ा पहलू, उसकी तरफ तवज्जो ही कोई नहीं, इस दफ़ा रमज़ान में हमें बदलने की तौफीक अनायत फरमा दे। लेकिन ये टारगेट भी बंदे ने खुद सेट करना है, इन्ना सायकुम लचत्ता, तुम्हारी कोशिशें जुदा जुदा हैं। और इसी के लिए रिवायत जो पड़ी थी वो आई थी बुखारी व मुस्लिम की हदीस जिब्राइल में से कि अंताबुदल्लाह कान्ना का तराहू, तू अल्लाह की इबादत ऐसे कर गोया के तू अल्लाह को देख रहा है। फ़ाइलम तकुन तराहू फ़इन्नहु यराका, और याद रखा अगर तू नहीं देखता तो कौन देख रहा है? रमजान में हमें देखता है कि नहीं देखता? रोजे रखे हुए और बंदा टीवी के आगे बैठा हो, टॉक शोज देख रहा है, रोजा है जी, क्या कह रहे हैं? शॉपिंग ज्यादा रोजा, ये तो काम खराब हो गया। अंतामलिल्लाहि कान्ना का तरह, तू हर अमल ऐसे कर गोया के तू अल्लाह को देख रहा है। फ़ाइलम तकुन तराहु फ़इन्नहु यराका, और अगर तू नहीं देख सकता तो याद रख वो तो तुझे देख रहा है। हर काम को बेहतरीन अंदाज से करेंगे तो इंशाल्लाह रमजान भी कीमती बन जाएगा, रोजा भी कीमती बन जाएगा, कुरान भी कीमती बन जाएगा। इसमें किए गया हर हर अमल इस खौफ से कि मेरा रब मुझे देख रहा है, इंशाल्लाह बेहतरीन हो जाएगा। बातनी तैयारी में छह पॉइंट्स हमारे पास आए हैं, शुक्र, सेहत व आफियत, हिदायत, मदद, नियत की दुरुस्तगी और हर काम को उम्दा अंदाज से करना। ठीक है जी, अच्छा ये अब नजर कहीं नहीं आएंगे, लेकिन ये चुपके से कर रहे, नजर नहीं आएंगे, कोई बंदा कहेगा क्या किया आपने, मैंने शुक्र किया, कहां है शुक्र, मदद तलब की है, अपनी नियत को दुरुस्त किया, ये बताइए नजर नहीं आ रहे। लेकिन मैं फिर आपसे अर्ज कर रहा हूं, इस जिस्म के पीछे रूह नजर कोई नहीं आती, लेकिन असल वो रूह है। ये बंदा जब शुक्र करता है और अल्लाह की तरफ से इनायत होती है, जब मदद तलब करता है, जब हिदायत तलब करता है अपने के लिए और उसके लिए अब रास्ते खुलते हैं तो पता कोई नहीं चलता, लेकिन है असल ये। अब आ जाइए उन चीज़ों की तरफ जो अमली तौर पर, जाहिरी तौर पर मुझे और आपको रमज़ान के लिए इख्तियार करनी है। जाहिरी तौर पर हमने रमज़ान के लिए सबसे पहले अपने रमज़ान के औकात को फारिग करना है, यानी अपने वक्त को रमज़ान के लिए फारिग करना है। रमज़ान में होने वाले कामों को क्या करें पहले से कर लें। जैसे हमारी बहनों को उम्मीद है कि अच्छी तरह अंदाज़ा होगा कि जब कोई घरों में मेहमान आते हैं, कोई दोस्त मिलने मिलाने वाले आते हैं, फैमिली गैदरिंग है, तो ये क्या चाह रही होती है, पहले से वो काम कर लें ताकि सुकून से उनके साथ बैठ के बातचीत कर सके। बड़ा नॉर्मल है ये मामला, ताकि भाई जिस वक्त वो आए, मैंने तो सारा वक्त किचन में गुजार दिया, मैं तो उनके पास बैठ ही नहीं सकी, मज़ा ही नहीं आया, अच्छा नहीं लगा ना। इसी तरह बिल्कुल भाई, रमज़ान में बंदा अपने आप को पहले फारिग करके बैठे
ताकि रमज़ान की जो बेहतरीन सातें हैं रब की रहमत की, करम की, फजल की, एहसान की, वो उसके हजूर कटें, वो हमारे दुनियावी कामों में ना खप जाए। उसमें से एक गुजारिश करूंगा, सबसे पहली क्या आ जाएगी जी, क्या कर लें? अच्छा, कुछ मर्द डरे हुए हैं, उन्होंने कहा अभी तो इन्हें कराई थी, अब फिर आज दोबारा कराएंगे। हमारे कुछ भाई जो माशाल्लाह कुरान क्लासेस में रेगुलर आ रहे थे, वहाँ पे एक बात रख गई थी, इन्हें शॉपिंग करा दें और परमानेंट को एग्रीमेंट साइन करवाएं, देख लीजिए कि भाई ये आप रमज़ान की कर रही हैं, शाबान की नहीं है, अगरचे ये शाबान में हो रही है। सबसे पहले ये शॉपिंग बाज़ारों के साथ सिलसिला माजरत के साथ ख़त्म करें। ये 15 शाबान कब है जी? कल 15 शाबान तो करीब हो चुके हैं, 20 शाबान से पहले पहले इसको वाइंड अप कीजिए बाज़ारों के साथ सिलसिले को, ताकि यकीन कीजिए जो बेहतरीन घड़ियां हैं वो अल्लाह के हजूर रमज़ान की गुजर सकें। वरना ये बाज़ारों के साथ जब मामला रहता तो सारा दिन बंदा बाज़ार में पाया जाता, ये चीज़ लानी है, वो चीज़ लानी है, बड़ी आ गई है, छोटी आ गई है, छोटी की बड़ी आ गई, बड़ी की छोटी आ गई, ये बड़ा कुछ चलता रहता है। और इतना बंदा बाद में उसको लज्जत मिलती है कि खुद भी इस पे ऑटो पे लग जाता है कि भाई आते जाते ऑफिस से या कहीं से आप बाज़ार से होते आएगा, मुझे बाज़ार ड्रॉप कर दीजिएगा। नहीं, एक हदीस मुबारक जिसमें फरमाया गया बेहतरीन जगहें क्या हैं? मस्जिद। और बदतरीन जगहें क्या हैं? बाजार। जरूरत के तहत उसे हासिल कर लीजिए, इस्तफादा कर लीजिए, लेकिन बंदे का अंदाज ये बन जाए कि वो सिर्फ रमजान और बाजार का ताल्लुक, तो ये तो बड़ा तकलीफ दे मामला रह जाएगा। अपनी खरीदारी को, हाँ इसमें एक चीज बड़ी अहम का ख्याल रखना है, जायज और हलाल माल में से। ये नहीं कहा गया शॉपिंग का तो कहा गया तो फिर बाय हुक और बाय क्रूक जायज ना जायज सब कुछ आने दो, ऐसा नहीं, जायज और हलाल माल से और उसके साथ साथ इसराफ और तबजीर से बचते हुए, इसराफ और तबजीर भी उम्मीद है क्लियर होगा, जरूरत से जायद नहीं, ठीक है। और जिस जगह पे जरूरत है ही नहीं उसको तबजीर कह दिया जाता है और वहां पे बंदा खर्च करे। इसराफ और तबजीर से बचते हुए अपनी जरूरियात को, चीजों को लेके बैठ जाए, साइड पे हो जाए, ये यकीन कीजिए पहले से प्लानिंग करके बैठेंगे तो रमज़ान में आपको काम मिलेगा। वरना ईद के कपड़े भी आने, किसी के देने दिलाने के भी आने थे, फलानी चीज़ भी आनी थी, ये चीज़ भी आनी थी, खुद भी मार्केट में है, बंदी भी मार्केट में है, बच्चे भी मार्केट में है, पूरा घर मार्केट में है, ख़त्म बात। ये अंदाज सही नहीं है। दूसरी बात, मुलाकातों की तकमील, यानी मिलना जुलना जितना भी है इसे रमज़ान से पहले मिल लिया जाए, किसी को देना दिलाना है, मिलना है, चचा है, मामू है, ताया है, सब पहले काम करके आ जाए। उसकी वजह क्या है कि रमज़ान में हर बंदे की अपनी सेट रूटीन होती है, और ये रूटीन भी अगर पहले सेट की होगी तो होगी, वरना होगी नहीं। वरना जिसके घर जाके बैठेंगे वहाँ पर जो अंदाज़ा आपको मिलेगा वही इख्तियार कर लेंगे, भाई नमाज़ पढ़ने क्यों नहीं जा रहे, भाई जान नमाज़ पढ़े, मगरिब का टाइम, यार मस्जिद बड़ी दूर है, आज तो आप इधर आए हुए, इधर जमात करा लेते हैं, बिस्मिल्लाह चले आप खड़े हो जाए और हुक्म गई, इशा के बाद इशा से पहले खाना रख दिया, खाने पर इशा गई, अब तरावी पे आप अपनी जगह तो पहुंच ही नहीं सकते, बस इधर ही शुरू हो जाए। ये है हमारे पास, और ये यकीन कीजिए आम है, ये चीज़ें ये आम है, रूटीन। रमज़ान की बेहतरीन सातें रब की जोबन पे रहमत, और हमसे ज़ाया इस तरह हो रही है कि बर्तन ही नहीं बंदा उठा के गया, भरना ही नहीं चाह रहा अपना ये मामला, तो ये बड़ा ही ख़तरनाक मामला है। रमज़ान के दिनों में मुलाकातों की तकमील, बाज़ारों में ख़रीदारी का मामला, इसको पहले से मुकम्मल किया जाए। रमज़ान के लिए अपने लिए एक टारगेट रखा जाए, कुरान मजीद हमने कहाँ पे सुनना है, कहाँ पे वो वाक़ियतन कुरान मेरे दिल पे ऐसे महसूस होगा कि नाजिल हो रहा है, कुरान जब पढ़ा जाए तो मेरी आंखों से आंसू गिरे। देखिए हमारे यहाँ बाज़ औक़ात तो इस बात में खूब झगड़ा होता है कि जी 20 पढ़नी है, 18 पढ़नी है, माजरत के होता है, जो आपका मौकफ है रखिए भाई, मेरा कतन नहीं है इस झगड़े में आके रेफरी बनने वाला, मैं सिर्फ एक अर्ज कर रहा हूँ, 20 वाला भी कोरा जा रहा होता है और 8 वाला भी कोरा जा रहा होता है, वो भी पूछते अपनी 6 के बाद, यार 6 या 8 हो गई थी, ये फिर 2 एक्स्ट्रा पढ़ा रहे हो, करें नहीं नहीं 6 हुई थी, मुश्किल वक्त तक गुजर जाएगा, आप जरा खड़े हो हिम्मत कीजिए। और उधर 12 और 18 वाला भी यही लड़ा होता है, वो कह रहा है यार आज तो देखें 5 मिनट ऊपर हो चुके, क्योंकि जारी बात है फ्रीक्वेंसी मैच कोई नहीं होती, समझ हमें कुछ नहीं आ रहा होता, वो अपनी स्पीड में जा रहे होते हैं, ये अपने वक्त को देख रहे होते हैं, मिल मिला के हालत बुरी हुई होती। तरावी, नमाज, कुरान, उसका ताल्लुक क्या है? ये क़ियामुल लैल, तहज्जुद, अफजलुस सलात बादा सलात अल मक्तूबा, क़ियामुल लैल, ये क़ियामुल लैल, तहज्जुद, तरावी एक ही चीज़ है, लेकिन अल्लाह का वास्ता ये तुम्हारे रब के साथ तो जोड़े, ये कैसी नमाज है जो एक्स्ट्रा तुम्हें दी है और तुम उससे भी नहीं जुड़ पा रहे,
मतलब किसी बंदे का पेट अगर रेगुलर चीजों से ना भर रहा हो तो उसे कहते तुम्हें एक्स्ट्रा दे देंगे, लेकिन ये कैसे एक्स्ट्रा दिया है कि जिसने हमें हमारे रब से फिर भी कोई नहीं जोड़ा, क्योंकि हम उसे एक बस मुश्किल के तौर पे अदा कर रहे थे। तरावी की जगह का इंतखाब, कुरान मजीद का पढ़ना पढ़ाना सुनना सुनाना, उसके लिए इंशाल्लाह आगे चल के इसकी मजीद वजाहत आ जाएगी। चौथी बात है हिफ्ज़ कुरान, इसके लिए अपना कोई छोटे छोटे पोर्शन तय करें कि इंशाल्लाह मैंने ये अम्मा पारे की सूरतें याद करनी है, मैंने कोई अच्छा सा और रुकू याद करना है, रमज़ान का एक भरपूर चार्ट बनाया जाए। अब ये सारी चीज़ें हैं अमली तौर पर करने की। एक छोटी सी बात रमज़ान के हवाले से कई दफ़ा अर्ज़ की जा चुकी है और उम्मीद है कुछ लोगों ने माशाल्लाह उसमें बड़ा ख्याल भी किया है, रमज़ान चार्ट बना रहे हैं तो मसनून दुआओं के साथ जुड़ रहे हैं। मसनून दुआ से क्या मुराद होगी जी? मसनून दुआ जो अल्लाह के रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ी हैं, मसनून दुआएं। चांद को देखने की दुआ, अब रमज़ान का महीना सब पे आता है लेकिन चांद की दुआ हमें याद है? अगर याद है तो अच्छी बात है, नहीं याद तो भाई जुड़े ना इसके साथ, इस दफा रमजान का चांद दुआ से। अगर किसी को नजर आ गया अच्छी बात है, लेकिन मैंने पूरी कोशिश ये होनी चाहिए कि जब तक मैं इसको देखूंगा दुआ नहीं पढ़ूंगा, मुझे सुकून नहीं आएगा। जामे तिर्मिजी की रिवायत है कि अल्लाहुम्मा अहिल्लहु अलैना बिल अमन वल ईमान वस सलामती वल इस्लाम रब्बी व रब्बुक अल्लाह। अल्लाह के रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चांद को देखते और दुआ पढ़ते। तो अब जाहिर बात है ये मसनून अंदाज से कैसे जुड़ा जाए, वो इसी अंदाज से कि हम दुआओं का एक एहतमाम करें। उसके लिए बल्कि एक और आपसे गुजारिश करूँगा, ये जो छोटी बुक्स होती है ना जेब में डालने वाली, इस तरह का कोई एहतमाम करें। ख़ास तौर पर देखें ये सारी चीज़ें फ़ायदेमंद उस वक्त होंगी जब हम करेंगे। बाज़ औक़ात आप किसी डॉक्टर को जाके कोई अपनी चीज बताते हैं ये वो आपको कहते हैं अच्छा पेनाडोल ले लें, अब यकीन ये मुंह से सुनते हो ना उसके पेनाडोल, तो कहिए यार ये कोई गोली खाने की देर, तो अगर ये पता होती तो मैं खुद ही घर में खा लेता, ये फायदेमंद नहीं। हाँ कोई उल्टी उल्टी ऐसी दवाई देता जो मैंने कभी सुनी नहीं होती तो फिर कहता हाँ ये काम की चीज लग रही। यानी जब हमसे ये बात कही जाती है ना कि आप मसनून अंदाज से आएं और ये काम एहतमाम करें अल्लाह के रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, तो हमारे ज़हन में आता है अच्छा चांद की दो, वैसे क्या रमजान नहीं निकलता, रमजान रुक जाता है वो भाई किसने कहा, हो जाता है लेकिन हमारा वो शौक नहीं है। अल्लाह करे कि ये मसनून दुआओं की छोटी किताब लेके घर में अंदर एंटर नहीं होने जब तक भाई मुझे नहीं पता चलता कि भाई मैंने दुआ पढ़ी है कि नहीं पढ़ी। ये इंशाल्लाह शौक इंसान को आगे ले जाएगा। एक मामला यहाँ चांद देखने की दुआ, रोज़ा खोलने की दुआ, शब कदर की दुआ, सुबह शाम की दुआएँ, छोटी दुआओं की किताबचे, इनका एहतमाम किया जाए। रोज़ा खोलने की दुआ कौन सुना रहा है? कोई जी कोई सुनाएगा? माशाल्लाह हिम्मत कर लें, रोज़े के बगैर अभी तो भाई रोज़ा नहीं रख पाया, दुआ वैसे सुनवा रहे हैं इसलिए कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। जी जी माशाल्लाह ज़हबत ज़माउ वब्तलतिल उरूक वसबतुल अज्र इंशाल्लाह। एक हमारे पास आती है अल्लाहुम्मा इन्नी लकसुमतु वबिका अमनतु वअलैका तवक्कलतु वअला रिज़्किका अफ़तरतु, लेकिन ये दुआ सही नहीं है। ठीक है कोई मसला नहीं, आप परेशान ना हो जाइएगा ये क्या हो गया हमारे तो इतने रोज़े इसी पे खुल गए या तो वो भी बंदे पड़े, ऐसा नहीं है। असल बात क्या है कि ये आती है हमारे पास कार्ड्स के जरिए। इसी में एक ऐसी ज़िम्नन अर्ज़ कर रहा हूँ, वह भी सौमी गदन नवई तुम इन शहरी रमज़ान, ये किसकी है? ये नियत की अल्फाज नहीं है। अब देखिए ये कैसी अवेयरनेस आई, जब मसनून चीज़ों से जुड़ेंगे अल्लाह के रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा को ढूंढेंगे तो तब पता चलेगा कि ये वाक़ईतन है या नहीं है। तो ये दुआ नहीं है, नियत का मुकाम जो है वो दिल है, और दिल में बंदा इरादा करता है अल्हम्दुलिल्लाह उसकी तकमील दे दे वो उसके लिए सहरी के लिए उठ के बैठा है वो उसके बराबर है, लेकिन वबी सौमी गदन नवई तुम इन शहरी रमज़ान ये अल्फाज अल्लाह के रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नहीं है बल्कि कुतुब हदीस में कहीं भी नहीं पाए जाते। हमारे यहाँ क्यों राय जाएँ? क्योंकि ज़ाहरी बात है भाई ये जो पकौड़े खजले फेनियाँ ये चीज़ देते हैं ना उन्होंने अपने कार्ड्स के ऊपर छपवाए होते हैं और हमें भी कुछ ज़्यादा शौक कोई नहीं होता दीन का, वहीं से दीन ले लिया ख़त्म हो गई बात, ये चीज़ एक पाई जा रही होती है। बहरहाल इससे बचा जाए। इसी तरह मैंने आप चर्च किया जब इसके अंदर आएंगे तो फिर इंशाल्लाह शौक से हर चीज़ को देखेंगे कि वाकईतन क्या या अल्लाह के रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये चीज़ मिलती है, अल्लाह की किताब हमें बताती है, सहाबा कराम का तर्ज अमल ये बताता है। ये चीज़ें आपकी कोशिश को मुतय्यन कर रही हैं कि कोशिशें किधर किधर लगेंगे। अगर ये काम नहीं करेंगे यकीन कीजिए मैं आपसे अर्ज करूं या कोई टॉक शोज पे या कोई वीडियो गेम्स में या कोई खाने पकाने के प्रोग्राम्स में या दूसरे अंदाज में अपनी अपनी जगह पे चीजें खप रहा होगा। एक कोशिश एक जद्दोजहद ये है कि मैं सही तर्ज से रमजान गुजार लूं, रोजे रख लूं, कुरान से जुड़ जाऊं, और एक तर्ज अमल यह है कि कहीं से कोई चीजें मिल जाए और मैं अपने कामों में लगा रहूं। तो ये दोनों अंदाज हमारे सामने आ जाते हैं।
इसी में एक छोटा मामला यूं भी देखा जा सकता है कि रोज़े के मसाइल के हवाले से कुछ बंदे को छोटा मोटा पता। मैं सिर्फ अभी यहाँ पे इशारतन कर रहा हूँ, जाहिर बात है डिटेल के साथ यहाँ पे नहीं जाया जा सकता कि सहरी के हवाले से हमें पता होना चाहिए अल्लाह के रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहरी को क्या कहा है कि ज़रूर की जाए, इसमें बरकत है ना, उठा जाए खाली पानी का एक गिलास पी जाए। सहरी में ये भी एहतमाम रख लिया जाए कि बहुत ज़्यादा नहीं खाया जाए कि बंदे से फिर हिला ही ना जाए, ये भी कि मैं रोज़ा रखने लगा तो और खा लूँ थोड़ा सा, है ना, ये नहीं है। इंशाल्लाह अल्लाह ज़िंदा रखेगा भाई। हमारे असलाफ़ में और सहाबा के लेवल में तो दो दो तीन तीन दिन कुछ नहीं मिल रहा और फिर अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के रहमत से ईमान के साथ खड़े हैं। तो इंशाल्लाह ताला मुनासिब एतदाल के साथ सहरी ज़रूर की जाए। सहरी का फ़ायदा आखिरी वक्त में ज़्यादा बेहतर है, वो इसलिए कि उसके बाद नमाज बाद जमात मिल जाएगी और अव्वल तो जब सहरी के लिए उठे हैं तो कुछ नवाफिल का भी एहतमाम रह जाए। इसी तरह भूल चूक कर अगर कोई खाना खा पी लेता है तो अल्लाह ताला ने उसे खिलाया और पिलाया, मुस्लिम की एक रिवायत है, वो अपने रोज़े को मुकम्मल करे उसे अल्लाह ने खिलाया पिलाया। यानी अगर भूल चूक के हो जाते यानी कि निकाला पानी पी गया और पीते साथ अगर याद आ रहा तो बस वहीं पर छोड़ दे उसे, ठीक है ना, कि भाई रोज़े का मामला है। इसी तरह नाक में पानी चढ़ाना है, मसवाक का एहतमाम करना है, लौला अशुका अला उम्मती ला अमर तो हम भी सवा की माँ कुल्ली सलाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफाई के हवाले से तो इतना ख्याल फरमाया कि अगर उम्मत पर ये गिरान ना गुजरने का अंदेशा होता तो मैं इनके लिए मसवाक लाजिम ठहरा देता हर नमाज के साथ। तो कम अज़ कम रमज़ान में इसका एहतमाम हो जाए। अब देखिए खैर के कामों में किस तरह अपने आप को जोड़ता है, मैं इस रमज़ान में इंशाल्लाह मसवाक के साथ नमाज अदा करूँगा। एक मैंने कहा एक टारगेट सेट किया जा सकता है, कोशिश की जाती है कि मैं किस अंदाज से बेहतर हूँ। बहुत सारे और अंदाज खाने पीने में इत्तदाल, हकूकुल इबाद की अदायगी का बेहतरीन एहतमाम किया जाए, लोगों के लिए नफा बख्श मुनाफा बख्श बन के खड़ा हुआ जाए, उनके हमदर्दी गमखारी की जाए, अपना माल खर्च किया जाए, सदका व खैरात किया जाए। काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलि वसल्लम अजवदन नास, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम लोगों से बढ़कर सखी थे, लेकिन जब रमज़ान आ जाता था तो फिर फरमाया गया मिन रिहिल मुरसिल, आपकी सखावत तेज़ तरीन चलने वाली हवा से भी ज़्यादा हो जाती थी। यानी कि रमज़ान आया तो उसमें आपका अंदाज़ और ज़्यादा बढ़ गया। तो हम भी इसी एतबार से आम दिनों में कोई माल खर्च करते हो रमज़ान में माल खर्च है तो रमज़ान में माल खर्च करने के रब की राह में वो स्पीड कहीं ज़्यादा हो जानी चाहिए। मुलाज़मीन से काम में तख़फीफ़, ठीक है, ये भी एक बड़ा अहम मामला है। मुलाज़मों को क्या कर दिया जाए, छुट्टी कर दी जाए जरा जल्दी। अगर कोई दो घंटे का काम लेता है तो एक घंटे का ले ले, कोई मसला नहीं भाई, एक घंटे की जो तू रियायत देगा अल्लाह तुझे रियायत देगा। मुस्लिम की एक रिवायत है कि जिस किसी ने मेरे बंदे पे आसानी का मामला किया तो कल को दुनिया और आखिरत में, बल्कि दुनिया और आखिरत में उसके लिए रब आसानी का मामला फरमा देगा। तो इंशाल्लाह ताला आज जो मुलाज़मीन हमारे ताबे कर दिए गए हैं अल्लाह करे उन्हें जो है तख़फीफ़ का मामला रखा जाए, काम में उन्हें ज़रा हल्का किया जाए, वो भी रोज़े में हमारे साथ ही होते हैं, और अल्लाह करे वो मुलाज़मीन भी फिर इसको अपने लिए बाइस से रहमत समझते हुए उस तख़फीफ़ को अल्लाह के दीन के लिए इस्तेमाल करें। और ये ऑफिसेज लेवल पर होता है, ऑफिसेज में छुट्टी जल्दी हो जाती है जोहर के बाद, तो फिर क्या करना है, फिर वही काम करने जो दुनिया वाले करते थे। ये तो रमज़ान में भाई छुट्टी तुझे इसलिए मिली है अल्लाह के दीन के लिए खपेगा, लेकिन वहाँ पे भी जाके डंडी मार दी और वहाँ पे भी गड़बड़ कर दी तो ये तसव्वुर तो ख़राब हो गया। इसलिए हम उसका भी ख्याल रखें। रोज़े रखवाना, रोज़े खुलवाना, किसी के घर राशन डलवाना, वो सारे खैर के काम है जो कि बंदा इस रमज़ान को अपने लिए कीमती बनाते हुए कर सकता है। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला अपनी रहमत से हमें इस रमज़ान को खैर व आफियत के साथ गुजारने की तौफीक अनायत फरमाए। ठीक है जी, ये हमारी पहली बात मुकम्मल हो गई अल्हम्दुलिल्लाह।